नमस्कार दोस्तों, आज मैं पुनः आप सबों के बीच एक नया वीडियो लेकर आया हूं। वो है खांसी का सिरप। खांसी का सिरप जो आप टीवी पर, मोबाइल पर प्रचार देखते होंगे, वो है टोरेक्स अलविदा खांसी। ये बहुत ही बेहतरीन सुंदर सिरप है। खांसी के लिए ये रामबाण का काम करता है। ये सिरप आप बच्चों, बड़े बुढ़ों सभी को दे सकते हैं। ये नाम ही ऐसा है कि आप जिस तरह से नाम देख रहे हैं उस तरह से काम भी है। अलविदा खांसी। ये टोरक्यू कंपनी का है। ये आपको सभी जगह मेडिकल दुकानों में मिल जाएगा। ये इसका प्रयोग करने के लिए आप कोई बड़े डॉक्टर की सलाह का जरूरत नहीं है। साथ ही साथ आपको ये सभी जगह हर मेडिकल दुकान में मिल जाएगा। ये दवा जो है पीने में भी अच्छा लगता है। बिल्कुल इसका स्वाद भी अच्छा है। आपका कोई भी पी सकता है, बच्चे लोग भी पी सकते हैं। अगर आप बच्चे को पिलाते हैं तो 5 ml सुबह शाम पिलावें। अगर 2.5 साल से ऊपर का बच्चा है तो 5 ml सुबह शाम पिलावें। और अगर 15 साल से ऊपर का कोई व्यक्ति पीना चाहते हैं तो 7.5 ml सुबह शाम पिए। और 40 साल से अधिक उम्र के कोई व्यक्ति अगर पीना चाहते हैं तो इसको 10 ml सुबह शाम पिए। बिल्कुल 3 से 4 दिन में आपका खांसी दूर हो जाएगा। इसका एक्सपायरी भी 2 साल का होता है। और दाम भी इसका बहुत ज्यादा तो इसको नहीं कर सकते हैं, लेकिन कम भी नहीं। ये लगभग 100 रुपया के आसपास में ये मिल जाएगा। और 100 रुपया में लेकर के आप इसको पिए। आपका खांसी 3 से 4 दिन में बिल्कुल समाप्त हो जाएगा। ये आप घर में रख सकते हैं। जब कभी भी खांसी हो इसको आप ले सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों। अगर मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को जरूर दबाएं और कमेंट करें। अगर अन्य तरह के किसी अन्य बीमारी से आप पीड़ित हैं तो यथासंभव आपका समस्या को समाधान करने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।